जंगल के सारे पक्षी बूढ़ी चील के पास जमा थे। मैंने जो बुरा किया मुझे माफ कर देना। मेरे पास समय बहुत कम है। मेरी सांसें रुक रही है। चील जी, आपको कुछ नहीं होगा। बुलबुल आपके लिए दवा लेने गई है। आप ठीक हो जाएंगे। नहीं बेटी, अब मैं नहीं बचूंगी। मेरा बेटा परदेश गया हुआ है। उसे चिट्ठी लिख देना और बता देना कि उसकी माँ मर गई है। और और मेरा सारा सामान और ये घर मेरे बेटे को दे देना। वह संदूक भी मेरे बेटे को दे देना। चिड़िया, ये लो मेरे घर की चाबी। जब मेरा बेटा आए तो उसे ऐसा कहते हुए वह बूढ़ी चील मर जाती है। सभी पक्षी रो रहे थे क्योंकि बूढ़ी चील से सभी पक्षियों के अच्छे संबंध थे। अब चील जी के बेटे को चिट्ठी कौन लिखेगा? मैं लिख दूंगी। मैं ग्रेजुएट हूँ, मुझे चिट्ठी लिखनी आती है। ये चील जी की घर की चाबियाँ यहाँ पेड़ पर ही रख देते हैं, मुझसे कहीं गुम ना हो जाए। हाँ हाँ, ये चाबियाँ यहीं रख दो। हम आज ही चील के बेटे को चिट्ठी लिख देते हैं। मैं हर रोज चील जी के घर को देख जाया करूँगा। वैसे भी 1-2 दिन में चील का बेटा प्रदेश से आ ही जाएगा। फिर शाम होने के साथ सभी पक्षी अपने अपने घरों को चले जाते हैं। गोरी ग्रेजुएट, कब लिख रही हो चील के बेटे को चिट्ठी? मैं चील की बेटे को चिट्ठी लिखूंगी ही नहीं और दूसरे पक्षियों से कहूंगी कि मैंने लिख दी है। मैं सब समझ गया। क्या चील का सामान चुराने का विचार आ रहा है? मेरी नजर तो उस बूढ़ी चील की संदूक पे है। न जाने क्या क्या माल छुपा रखा होगा उस बूढ़ी चील ने संदूक में। तो फिर चलो, रात के अंधेरे में ही हम अपना काम शुरू करते हैं। फिर गोरी कौवी और कालू कौवा अपने घर से निकलते हैं। कालू चाबी पेड़ से उठाकर ताला खोलता है। हाय, मैं मर गई। इतना सामान! मैंने तो सोचा था 1-2 पुराने कपड़े होंगे। उसका बेटा परदेश में कमाई करता है। बहुत अमीर थी बूढ़ी चील तो। चल कालू, मैं टीवी उठा लेती हूँ और तुम ये संदूक उठा लो और फिर कल बाकी का सामान ले जाएंगे। आहिस्ता आहिस्ता हम चील के घर से सारा ही सामान उठा कर ले जाएंगे। फिर वह अपना काम शुरू करते हैं। कौवा और कौवी चील का संदूक और टीवी उठाकर वहां से भाग जाते हैं। अब जल्दी से टीवी चलाओ, मुझे फिल्म देखनी है। फिर कालू टीवी चला देता है और वह दोनों पति पत्नी बैठकर फिल्म देखने लगते हैं। दूसरे दिन गोरी चिड़िया से मिलती है। गोरी बहन लिख दी थी चिट्ठी चील की बेटे को। वह तो मैंने कल ही लिख दी थी। गोरी ऐसे झूठ बोलती है। फिर तो कल तक चील का बेटा पहुंच ही जाएगा।
रात को गोरी और कालू फिर से चील के घर जाते हैं और बाकी का सामान उठा लेते हैं। वह बाहर से ताला लगाते हैं और चाबी वहीं छोड़कर चले जाते हैं। गोरी, हमारा घर तो भर गया पूरा सामान से, परंतु मुझे डर है कहीं हम पकड़े ना जाएं। पकड़े कैसे जाएंगे, बाहर से ताला लगा हुआ है और किसी को क्या पता कि सामान चील का चुराया है हमने। गोरी, अगर कोई पूछे कि सामान कहाँ से लिया है तो तुम कहना कि मेरी माँ ने मुझे दहेज दिया है। और कोई पूछे ना पूछे, वह गंदी आंखों वाला कबूतर मेरा दुश्मन है। वह जरूर जलेगा मेरा सामान देखकर। दूसरे दिन कबूतर और चिड़िया गोरी कवि के घर आते हैं। कालू कौवा तो भोजन की खोज में गया हुआ था। गोरी, ये अलमारी क्या नहीं बनवाई है? एक अलमारी नहीं, यहाँ तो और भी बहुत सामान है। ये कहाँ से लिया सब कुछ गोरी तुमने? जब मेरी माँ ने मेरी शादी की थी तो माँ के पास दहेज देने को पैसे नहीं थे। अब मेरी माँ ने मुझे दहेज लेकर दिया है। इतना दहेज तो किसी को नहीं मिला जंगल में। गोरी, अब क्या लॉटरी लगी है तुम्हारी माँ की? लॉटरी नहीं, जमीन बेची है मेरी माँ ने। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं। चील का बेटा इग्लू भी परदेश से आ जाता है। गोरी, गोरी, मैंने देखा कि चील का बेटा परदेश से आ गया है। उसे कैसे पता चला कि उसकी माँ मर गई है? हो सकता है किसी आते जाते पक्षी ने बता दिया हो। चील का बेटा सीधा चिड़िया के पास जाता है। कबूतर भी वहाँ बैठा हुआ था। इग्लू बेटा, इतने दिन बाद आए हो, क्या चिट्ठी नहीं मिली आपको? नहीं आंटी, मुझे तो छमछम अंकल ने बताया कि मेरी माँ मर गई है। मुझे तो किसी ने कोई चिट्ठी नहीं लिखी। वह गोरी की बच्ची तो कहती है कि मैंने चिट्ठी लिख दी थी। हो सकता है कि चिट्ठी कहीं रास्ते में गुम हो गई हो। आंटी, मेरे घर की चाबियाँ कहाँ है? चलो बेटा, मैं आपके साथ चलती हूँ। हमने आपकी घर की चाबियाँ वहीं एक पेड़ पर छुपा कर रखी हुई है। कबूतर और चिड़िया चील के बेटे इग्लू के साथ जाते हैं। कबूतर चाबियाँ उठाकर ताला खोलता है। वे सब जैसे ही अंदर दाखिल होते हैं, चील का बेटा कहता है, आंटी, हमारा सामान कहाँ है? अलमारी थी घर में, टीवी था, फ्रिज थी और एक मेरी माँ का संदूक भी था। बेटा, हम तो आज पहले दिन आपके घर में आए हैं। हमने तो इसके पहले ताला भी नहीं खोला। तो फिर किसी ने तो ताला खोला है। कौन हो सकता है वो? कहीं वो गोरी और कालू तो नहीं? चलो हम गोरी और कालू के घर जाते हैं। फिर वह तीनों गोरी और कालू के घर जाते हैं। कालू और गोरी सो रहे थे। उठो कालू और गोरी, उठो। कबूतर, आहिस्ता बोला करो, मेरी जान ही निकाल डाली तुमने। गोरी बहन, चील के घर में सामान नहीं है। कहीं ये फ्रिज और टीवी तुम चील के घर से ही तो चुरा कर नहीं लाए? कसम ले लो चिड़िया, ये सामान मेरी माँ ने लेकर मुझे दिया है। टीवी तो एक जैसे ही होते हैं। ये अलमारी मेरी माँ ने पश्चिम वाले जंगल से बनवाई है।
मगर गोरी आंटी, मुझे ये संदूक तो मेरी माँ का ही लगता है। आप सब हम पर शक ना करें, ये संदूक मैं खुद गोरी की माँ के घर से अपने सर पर उठा कर लाया था। तो फिर खोलो इस संदूक को। हमारे जबान पे विश्वास करो, हमने अब चोरियां छोड़ दी है। मगर कबूतर आगे बढ़ता है और संदूक खोल देता है। संदूक के अंदर चील और उसके बेटे की तस्वीर पड़ी थी। ये तस्वीर मैंने माँ के साथ बनवाई थी। गोरी और कालू अब पकड़े जा चुके थे। वे सर झुकाए खड़े थे। क्या ये तस्वीर भी गोरी तुम्हारी माँ ने तुम्हें दहेज में दी थी? तुम्हारे जैसा बेशरम पूरे जंगल में नहीं होगा। अब मैं समझी, तुम दोनों इग्लू को चिट्ठी क्यों नहीं लिखे। फिर सभी पक्षी गोरी और कालू से वह सामान वापस लेकर चील के घर में रखवाते हैं और उन्हें जंगल से बाहर निकाल देते हैं।